कैसे हैं आप लोग? होप करते अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर भुर्जी विद ग्रेवी। इसके लिए दिमाग और उससे ज़्यादा ज़रूरी पनीर। दिमाग तो मेरे पास है नहीं, पनीर है, तो आइए बनाते हैं फिर। सबसे पहले हम एक कटा हुआ टमाटर, 2 मिर्ची, एक कटा हुआ प्याज और 2 चम्मच दही, कुछ खड़े मसाले डाल कर देंगे। फिर हम एक पैन में मक्खन लेंगे, फिर उसमें जीरा डालेंगे और कटा हुआ प्याज और शिमला मिर्च डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे। दो 3 मिनट अच्छे से फ्राई करने के बाद उसको हम अलग निकाल लेंगे। ओहो, गिरते गिरते बचा है। फिर हम उसमें सरसों ऑयल डालेंगे और हल्दी पाउडर, पनीर मसाला, गरम मसाला डालने के बाद अच्छे से चलाएंगे। उसके बाद जो पहले से पिसा हुआ टमाटर प्याज का पेस्ट है उसको डाल देंगे और अच्छे से भूनेंगे। इसके पहले आप मेरे चैनल को लाइक कर लें और सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी दबा दें। अगर लाइक और सब्सक्राइब हो गया होगा तो मिर्ची भी डाल दें। मिर्ची डालने के बाद इसको ढक लें। 2 मिनट बाद ढक्कन हटाएं और अच्छे से चलाएं। चलाते जाएं, चलाते जाएं, चलाते जाएं, चलाते जाएं, चलाते जाएं। बस करो, रुक जाओ। और उसमें जो पहले से आप शिमला मिर्च और प्याज फ्राई किए हुए थे उसमें डाल दें और इसको भी चलाते जाएं, चलाते जाएं, चलाते जाएं। रुको रुको, अभी पनीर भी डालना है। फिर हम पनीर डालेंगे और इसको भी चलाएंगे। चलाने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसको फिर से चलाना स्टार्ट करेंगे। पानी डालने के बाद अब इसको अच्छे से मैश करेंगे। थोड़ी देर में अब हमारा भुर्जी तैयार होने वाला है। आप लोग भी सोच रहे होंगे कितना गलत बोलती है क्योंकि मैं पहली बार अपनी आवाज़ के साथ ही वीडियो बना रही हूँ। कहीं आपके दिल को ठेस पहुँचा हो तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। बातों ही बातों में अब हम लोग का भुर्जी तैयार हो गया है। अब इसको खाने के लिए आप लोग भी रेडी हो जाइए। इसको थोड़ा सुंदर दिखाने के लिए घर का मलाई डालें और अच्छे से सर्व करें। ओहो, मेरा चम्मच गिर गया, सॉरी। ओहो, थैंक यू फॉर वॉचिंग।